आए जनाब के ऊपर जी। शाम का टाइम है, पहला दिन है जी। ये दाने भी बंधे हुए हैं, नहीं मुनव्वर दाना निकाल रहे हैं जी। ये देखें जी, जिशान भाई डोरे अड़ी हुई थी, हेल्प के लिए आ गए हैं जी। ये देखें जी, मुनव्वर दाने नट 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 ये पड़ा। मुनव्वर आ गया जी मेरे डोरों के ऊपर। वहां से भागा था, इसने चाल देखी। ये पड़ा है नट। ओहो, ये देखें मुनव्वर दाने को निकाल रहा है। डोरे अड़ी हुई हैं, सारी डोरे अड़ी हुई हैं, निकाल लो सारी डोरे लपेट। डोरे सारी नीचे चला गया है लाख के। भाई मुझसे यार नट मार रहे हैं। ओहो, सारी डोरे लपेट दी। ये किसकी डोर है? सारी अपनी है भाई मुझसे यार। क्या हुआ, कुंडी लगे? बहुत खूबसूरत डमरा है जी। दिखाएं जी, ये देखें जी, ये फाउल हुक का बाहर से कुंडी लगी है नाक के अंदर। भाई मुझसे यार नट मारने वाले जवाद भाई, इनको एक मराखा लगा था जी, वो इन्होंने हमें गिफ्ट कर दिया जी भाई मुझसे यार दाने के साथ। जवाद भाई मायूस है, चाल नहीं चली। ये कैंप लगा हुआ जी हमारा दूसरा, ये कैंप नंबर 1 है जी। नेस्ले हमेशा से हमारे शिकार को स्पॉन्सर कर दिया ये भाई मुख्तियार। ये दाना बांध रहे हैं जी। ये है जी बड़े वाला जो सुबह लगा था मुझे। ये अल्मोरो है जी, अल्मोरो इसको कहते हैं। ये देखें बहुत प्यारी मोरी है, इसी में ही लगा भाई। जवाद दाने के साथ है जी, लाहौर से आए स्पेशल हमारे बुलाने पर। बड़ा इंतजार था इनको हमारी दावत का। नहीं आगे ले इलाहाबाद। ये देखें बहुत अच्छा दाना है जी डमरे का। अभी हम बातें कर रहे थे बैठ के डमरों की, और डमरा एक लग गया। शाह साहब लगा दें आपकी चराई हैं? ये शाह साहब की जनाब चराई तैयार हुई पड़ी है जी, ग्राउंड चराई। सैयद अजमत अली शाह साहब जनाब।